नमस्कार दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इस समय मौसम परिवर्तन हो रहा है। ठंडी का मौसम जा रहा है और गर्मी का मौसम आ रहा है, अर्थात सीजन चेंज हो रही है। ऐसे में बच्चे हों, बूढ़े हों या नौजवान हों, सभी बीमार हो रहे हैं। आपको पता है कि घर में लोगों के पंखे चलने लगे हैं, बच्चे फ्रिज का पानी पीने लगे हैं, मच्छर काटते हैं। यानी कि इस समय का जो मौसम है ना, वो आप ये नहीं समझ पाते हैं कि सर्दी का है कि गर्मी का है। और ऐसे ही गलत कार्यों के कारण सबसे पहले बच्चे बीमार पड़ते हैं, बूढ़े बीमार पड़ते हैं। उसके बाद अगर आप नव युवक हैं, समझदार हैं, तो आप थोड़ा हो सकता है कि बच जाएं, लेकिन आप भी बीमार पड़ते हैं। तो दोस्तों, ऐसी कंडीशन में कुछ बीमारियां सामान्य हैं, जैसे खांसी आना, जुखाम होना, नाक बहना, हल्का बुखार होना, या मौसम के कारण जो है आँखों की बीमारी हो जाना, कंजक्टिवाइटिस हो जाना, गले में खराश होना, खांसी आना, छाले पड़ जाना, पेट और अपच की बीमारी, यानी तरह तरह की ये जो मौसमी बीमारियां हैं ना दोस्तों, इन चीज़ों के लिए हम जो है एलोपैथिक दवा लेने से बचें। इसके लिए सबसे सर्वोत्तम उपाय है हमारी होम्योपैथिक दवाएं। तो आज मैं आपके लिए इसी संबंध में दवाएं लेकर आया हूं कि जब भी मौसम परिवर्तन हो, अपने बच्चों को, अपने घर के बुजुर्गों को संक्रमण से बचाने के लिए आप इन दवाइयों, इन औषधियों का जो है प्रयोग करें और अपने पैसों को भी बचाएं, साथ में अपने परिवार का स्वास्थ्य भी बचाएं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको इस मौसम के हिसाब से सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और जो है जो संक्रमण की जो बीमारी है, इनसे संबंधी होम्योपैथिक मेडिसिन आपको सुझाने चल रहा हूँ। आप एक एक दवा का नाम पहले जान लीजिए, उसके बाद फिर हर दवा के लिए मैं आपको बताऊंगा कि कब आप इसका कैसे प्रयोग करेंगे। आप देख पा रहे हैं कि हमारे क्लिनिक में जो है ये सारी दवाएं जो है मौजूद हैं, और इन दवाओं के बारे में हम आपको जानकारी देना चाहते हैं ताकि आप छोटे से, थोड़े से पैसे से आप अपने घर का जो है इलाज करा सकते हैं और बड़ी बीमारियों से आप जो है बच सकते हैं। ठीक है, ये मौसम बहुत ही संक्रमण काल का है। इस समय मच्छर भी जन्म ले रहे हैं और ठंडी से गर्मी आ रही है। बच्चे जो है कूलर, पंखा चलाना शुरू कर दिए हैं, आइसक्रीम खाना शुरू कर दिए हैं, यानी आपको भी गर्मी लगने लगी है। आप भी नहीं समझ पाते हैं, कभी गर्मी लगती है, कभी ठंडी लगती है। तो ऐसे में हम सभी बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं कि पहले दवाइयों का नाम बताते हैं, फिर उनके बाद उसके लक्षण और उसको कब प्रयोग करना है, कैसे प्रयोग करना है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले इन दवाओं के नाम जान लीजिए, उसके बाद मैं इनका उपयोग आपको बताने वाला हूँ। पहली दवा है एकोनाइटम नेपिलिस। उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एलियम सेपा आपके सामने से गुजर रही है। फिर अगली दवा है आर्सेनिकम एल्बम, सब 30 CH हैं, आप देखिएगा। फिर आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा बेलाडोना 30 CH। ये सब मौसम के अनुसार ही दवाएं हैं। फिर आगे है ब्रायोनिया अल्बा। इन दवाओं का नाम नोट कर लीजिएगा और जो मैं लक्षण बताऊंगा तो उसके हिसाब से आप इनको खरीद लीजिएगा। फिर आप देख रहे हैं यहाँ पर डेल कैमारा 30 CH, इसको भी आप देख लीजिए। फिर आपको अगली दवा दिख रही है यूफ्रेसिया आफिस नैलिस 30 CH। फिर आपको दिखेगी यहाँ पर, आप देख पा रहे हैं अगली दवा है दोस्तों फेरम फास्फोरिकम, फेरस फास्फोरिकम, आप देख पा रहे हैं। ये भी मौसम के लिए ही बनाई गई है, खांसी, जुकाम, सर्दी, बुखार के लिए। फिर आप यहाँ पर देखेंगे जेलसेमियम सेपरविरेंस। और अगली दवा है, आप देखेंगे यहाँ पर जा रही है आपके सामने से हेपर सल्फर। ठीक है, इन दवाओं का नाम आप नोट कर लीजिए और इनके लक्षण मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर अगली है कैलियम ब्रिकोमिकम। फिर नेक्स्ट है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर नाइट्रियम म्यूरिएटिकम। और अगली जो मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन, वो है नक्स वोमिका
ये आपके सामने से गुजर रही है। फिर अगली मेडिसिन है पल्सेटिला प्रेंटेसिस, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ये दवाइयाँ हैं दोस्तों। अब बात करता हूँ कि आपको इन दवाओं को कब और कैसे उपयोग करना है। आप जान लीजिए, सर्दी जुकाम भारत समेत दुनिया भर में सबसे आम संक्रामक रोगों में से एक है। हर साल इस बीमारी के अरबों मामले दर्ज और इलाज किए जाते हैं। यह विभिन्न प्रकार के वायरस के कारण हो सकता है। हालांकि राइनो वायरस इनका सबसे आम प्रकार है। 50% सर्दी जुकाम के मामलों के लिए इस वायरस को जिम्मेदार माना जाता है। चूंकि यह एक संक्रामक बीमारी है, इसलिए यह आसानी से हवा के माध्यम से फैल सकती है। यह बीमारी किसी संक्रमित व्यक्ति के सीधे संपर्क में आने या दूषित स्थान जहां वायरस मौजूद है के आसपास जाने से हो सकती है। तो सर्दी जुकाम के सबसे आम लक्षण हैं बंद या बहती नाक, खांसना और छींकना, हल्का बुखार, सिर दर्द और बदन दर्द, स्वाद और गंध न आना, गले में खराश और इसके बाद थकान। वायरस के संपर्क के करीब 2-3 दिनों के अंदर ये लक्षण विकसित हो सकते हैं। हालांकि अक्सर यह स्थिति लगभग 2 सप्ताह तक बनी रह सकती है और बहुत परेशानी का कारण बनती है। घरेलू उपचार और ओवर द काउंटर दवाइयाँ जिन्हें डॉक्टर के पर्चे के बिना सीधे फार्मासिस्ट से खरीदा जा सकता है। एलोपैथिक दवाएं आम सर्दी के लिए सबसे आम उपचार के तरीके हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अक्सर पूर्ण राहत मिलती है। लेकिन दोस्तों, होम्योपैथिक में भी इस बीमारी के लिए बड़ी मात्रा में दवाइयाँ उपलब्ध हैं। यह दवाइयाँ व्यक्ति के लक्षण और बीमारी की प्रवृत्ति के आधार पर दी जाती है। सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि अगर हम एलोपैथिक और होम्योपैथिक को कंपेयर करें तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। आप जान लीजिए, इनमें एकोनाइटम नेपलेस, ब्रायोनिया, बेलाडोना और नक्स वोमिका जैसे उपचार शामिल हैं। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि सबसे पहले जो दवा हमने आपको दिखाया था एकोनाइटम नेपलेस, इसका सामान्य नाम है मॉक्सूद। और लक्षण क्या है? एकोनाइटम नेपलेस को अक्सर एक्यूट वायरल इन्फेक्शन के मामले में दिया जाता है। यह बुखार की तरह होता है। यह निम्नलिखित लक्षणों को दूर करने में मदद करता है। पहले तो यह है कि बुखार के कारण शरीर में जलन, दूसरा है सर दर्द, गले में सूखापन और दर्द, गला बैठना और सूखी खांसी। एकोनाइटम नेपलेस से लाभ पाने वाले व्यक्ति अक्सर खुली हवा में बेहतर महसूस करते हैं और शाम व रात के समय और ठंड के मौसम में उनकी स्थिति बिगड़ जाती है। ध्यान दीजिएगा। फिर दूसरी दवा हमने आपको दिखाया है एलियम सेपा, जिसका सामान्य नाम है रेड ओनियन। लक्षण क्या है? निम्नलिखित सामान्य लक्षण बताए गए हैं जिसके लिए एलियम सेपा निर्धारित है। नाक से पानी आना, सिर दर्द जो ज़्यादातर माथे वाले हिस्से को प्रभावित करता है, गला बैठना, खांसना और छींकना और थकान। शाम को और गर्मी में यह लक्षण बिगड़ जाते हैं, जबकि खुली हवा और ठंडे वातावरण में इन लक्षणों से राहत मिलती है। फिर अगली दवा है आर्सेनिकम एल्बम। इसका सामान्य नाम है आर्सेनिक एसिड। लक्षण क्या है? निम्नलिखित लक्षणों में आर्सेनिकम एल्बम की जरूरत होती है। सिर दर्द जो कोल्ड एप्लीकेशन जैसे ठंड पानी या बर्फ की सिकाई से बेहतर हो जाता है, वहाँ इस दवा को दी जा सकती है। सूखा और सूजा हुआ गला, नाक से पानी आना, बंद नाक, रात में खांसी आना, तेज बुखार। ठंड और नम मौसम में रोगी की स्थिति खराब हो जाती है, जबकि हीट एप्लीकेशन जैसे गर्म पानी की सिकाई से लक्षणों में सुधार होता है। फिर अगली दवा है वेलाडोना, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध है। सामान्य नाम इसका है डेडली नाइटशेड। लक्षण क्या है? वेलाडोना निम्नलिखित लक्षणों का इलाज करने में मदद करता है। अचानक बुखार आना, गले में खराश और गला सूख जाना, सिर दर्द, कान में दर्द,
सूखी खांसी के साथ बलगम। सभी लक्षण दोपहर में बढ़ते हैं और व्यक्ति सेमी एरेस्ट पोजीशन, ना पूरी तरह से लेटना न बैठना, में बेहतर महसूस करता है। अर्थात दोनों ही कंडीशन में उसे बेहतर महसूस नहीं होता है। फिर अगली मेडिसिन है ब्रायोनिया अल्बा। इसका सामान्य नाम है वाइल्ड हॉप्स। इसके लक्षण क्या हैं? ब्रायोनिया अल्बा शरीर के किसी भी हिस्से में दर्द के लिए निर्धारित है। इसका असर उन व्यक्तियों में अच्छा होता है जो चिड़चिड़े स्वभाव के और आमतौर पर सांवले रंग के होते हैं। ब्रायोनिया अल्बा का उपयोग करके निम्नलिखित लक्षणों का इलाज किया जा सकता है: सूखी और दर्दनाक खांसी, सिर दर्द, सूखे और फटे होंठ, गला और मुंह सूखने के कारण खूब प्यास लगना, बलगम जिसे बाहर निकालना मुश्किल होता है। गर्म मौसम में यह स्थिति और खराब हो जाती है। गर्दन और हाथ पैर में अकड़न और उसके बाद बुखार। गर्म वातावरण में इन लक्षणों में सुधार होता है, जबकि ठंडी मौसम में व ठंडी चीज़ें खाने से लक्षणों से राहत मिलती है। तो दोस्तों, हर दवा का एक लक्षण है, आप इसको समझते चलिए। फिर अगली मेडिसिन है डलकैमारा। इसका सामान्य नाम है बिटर स्वीट्स। और लक्षण क्या है? अक्सर गर्मी के मौसम के अंत में होने वाली स्थितियों के लिए डलकैमारा निर्धारित किया जाता है। यह अत्यधिक मात्रा में बलगम और सूखी नाक के लिए एक प्रभावी उपाय है। निम्नलिखित लक्षणों में भी इस उपाय की मदद ली जा सकती है, जैसे ठंड के मौसम के कारण सिर दर्द, नाक से गाढ़ा और पीला बलगम आना, सूखी और बंद नाक, कान में दर्द, गले में खराश, सफ़ेद बलगम निकलना, सूखी खांसी के साथ अत्यधिक बलगम आना, हथेलियों में पसीना आना, ठंड लगने के साथ बुखार। ठंड के मौसम में खासकर रात के दौरान यह लक्षण बिगड़ जाते हैं, जबकि व्यक्ति गर्म वातावरण में अच्छा महसूस करता है। फिर अगली मेडिसिन है दोस्तों यूफ्रेसिया ऑफिसनैलिस। इसका नाम है सामान्य नाम आईब्राइट। लक्षण क्या है? वह लक्षण जिन्हें यूफ्रेसिया ऑफिसनैलिस के जरिए ठीक किया जा सकता है निम्नलिखित हैं: अत्यधिक सिर दर्द, अत्यधिक खांसी आना, चिपचिपा बलगम आना, दिन के दौरान ज़्यादा खांसी आना, रात को पसीना आने के साथ बुखार और ठंड लगना। इसमें इस दवा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। व्यक्ति अक्सर शाम के समय और गर्म हवाओं के संपर्क में आने के बाद लक्षणों के बिगड़ने की शिकायत करता है, लेकिन कैफीन का सेवन बलगम के जमाव को कम करता है। फिर नेक्स्ट है फेरम फास्फोरिकम। इसका सामान्य नाम है फास्फेट ऑफ आयरन। लक्षण क्या है? फेरम फास्फोरिकम ब्रोंकाइटिस सहित छाती से जुड़ी स्थितियों के लिए निर्धारित है। इसके अलावा यह निम्नलिखित लक्षणों में भी असर करती है। वो लक्षण क्या है? हल्के से लेकर तेज सिर दर्द, आंखों में जलन, कान में दर्द, उल्टी में खून और भोजन के टुकड़े दिखाई देना, दूध और मांस पसंद न करना, सांस लेने में कठिनाई, सूखी खांसी जिसमें गला छिलता है। व्यक्ति को दोपहर में लगभग 1 बजे बुखार महसूस होता है, रात में पसीना आना है। इसके लिए यह दवा सुझाई गई है। रात और शाम की शुरुआत के दौरान लक्षण बिगड़ जाते हैं, हालांकि कोल्ड एप्लीकेशन जैसे ठंडी चीज से सिकाई अस्थायी राहत दे सकती है। फिर अगली दवा जो हमने बताया दोस्तों वो है जेलसेमियम सिपरविरेंस। इसका सामान्य नाम है येलो जैस्मिन। लक्षण क्या है? येलो जैस्मिन उन लोगों के लिए निर्धारित है जो मांसपेशियों में दर्द, चक्कर आना और थकान का अनुभव करते हैं। इसके अलावा यह निम्न लक्षणों में मदद कर सकती है जो मैं आपको आगे बता रहा हूँ: सुस्ती व मानसिक रूप से थकावट, सिर दर्द, व्यक्ति के लेटने व सिर में भारीपन महसूस होता है, अत्यधिक ऊंघाई आना, खांसी के साथ नाक से पानी आना, नाक सूखना, कुछ भी निगलने पर दर्द व गले में खराश, मांसपेशियों में ऐंठन, सांस लेने में दिक्कत व छाती में भारीपन। यह लक्षण सुबह के दौरान और नम मौसम में खराब हो जाते हैं, जबकि खुली हवा में इन लक्षणों से राहत मिलती है। फिर अगली मेडिसिन है हेपर सल्फर। हेपर सल्फर जो है इसका सामान्य नाम है हैनीमैन कैल्शियम सल्फाइड। लक्षण क्या है? हेपर सल्फर कमजोर मांसपेशियों के साथ गोरी त्वचा वालों
के लिए अनुकूल है। यह अक्सर ज़्यादा बलगम आने की स्थिति में निर्धारित किया जाता है। इस उपाय का इस्तेमाल निम्न लक्षणों में किया जाएगा: पसीना आना, साथ में सिर दर्द, आंखें लाल होना व उनमें दर्द होना, गले में खराश और नाक बहना, खांसी के साथ मोटा बलगम, भोजन निगलने में कठिनाई, गले में खराश व दर्द जो कि कानों की ओर बढ़ता है, ठंड और शुष्क हवाओं के संपर्क में आने पर अत्यधिक उबासी और खांसी, खुली हवा में बाहर जाने पर ठंड लगना, रात को पसीना आना। ये इसके लक्षण जब हों तो आप इस दवा को लीजिएगा। यह लक्षण ठंडे और शुष्क मौसम में खराब होते हैं, जबकि गर्म मौसम में राहत मिलती है। फिर अगली दवा है कैलियम ब्रिकोमिकम। इसका सामान्य नाम है बाइक्रोमेट ऑफ पोटास। लक्षण क्या है? यह उपाय श्लेष्मा झिल्ली, मुंह, नाक और गले की अंदरूनी परत को प्रभावित करता है। कैलियम ब्रिकोमिकम के जरिए आप निम्न रोगों से छुटकारा पा सकते हैं: सिर दर्द, विशेष रूप से आँखों के ऊपर वाले हिस्से में, बाएं कान में तेज दर्द, नाक से पानी निकलना, बंद नाक, नाक से गाढ़ा पीला हरा बलगम निकलना, गले में खराश, शाम के समय सांस लेने में कठिनाई व कर्कश आवाज। यह लक्षण सुबह के समय और बढ़ते तापमान के साथ तेजी से बिगड़ते हैं। हालांकि हीट अप्लाई से कुछ लोगों को लक्षणों से राहत मिल सकती है। फिर अगली मेडिसिन है नेट्रियम म्यूरेटिकम। नेट्रियम म्यूरेटिकम, इसका सामान्य नाम है क्लोराइड ऑफ सोडियम। क्लोराइड ऑफ सोडियम। लक्षण क्या है? नेट्रियम म्यूरेटिकम अक्सर उन लोगों के लिए निर्धारित किया जाता है जिनमें अक्सर ठंड पकड़ने की प्रवृत्ति होती है। इसके अलावा यह निम्न लक्षणों को भी ठीक करता है: सुबह जल्दी उठने पर सिर दर्द, आंखों में भारीपन और जलन, नाक से पानी निकलना, बंद नाक और सांस लेने में कठिनाई, सुबह के समय में बुखार व साथ में कमजोरी व ठंड लगना, दोपहर के समय चक्कर आना। यह लक्षण सुबह के समय व किसी गतिविधि में शामिल होने पर गंभीर हो सकते हैं। ठंडे मौसम और खुली हवा में लक्षणों से राहत मिल सकती है। फिर अगली दवा हमने आपको सुझाव दिया कि नक्स भूमिका। इसका सामान्य नाम है पाइजन नट। लक्षण क्या है? नक्स भूमिका पतले सक्रिय व्यक्तियों में अच्छी तरह से काम करता है। इसके अलावा यह निम्न लक्षणों में मदद करता है: सिर दर्द, ज़्यादातर आँखों के ऊपर वाले हिस्से में व साथ में शोर, रोशनी और गंध के प्रति अति संवेदनशीलता। फिर अगला है रात के समय नाक बंद हो जाना, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाता है, गले में खराश, खांसने पर छाती में दर्द होना, सूखी खांसी, ठंड लगना व साथ में बुखार। सुबह के समय शुष्क और ठंडे मौसम में लक्षण बिगड़ जाते हैं, जबकि आराम करने पर शाम के समय में इन लक्षणों से राहत मिलती है। फिर अगली दवा जो है वो है पल्सेटिला प्रेंटेसिस। इसका सामान्य नाम है वाइल्ड फ्लावर। लक्षण क्या है? पल्सेटिला प्रेंटेसिस ऐसे संवेदनशील व्यक्तियों पर अच्छा असर करता है जिन्हें बात करते समय आसानी से रोना आ जाता है। यह श्लेष्म झिल्ली को प्रभावित करने वाली स्थितियों के लिए एक प्रभावी उपाय है। वाइल्ड फ्लावर से निम्न लक्षणों का भी इलाज किया जा सकता है: थकान से सिर दर्द, सुनने में कठिनाई, व्यक्ति को ऐसा लगता है जैसे उनके कान में कुछ भरा है, पलकों में जलन के साथ आंखों में सूजन, नाक का दायां हिस्सा बंद होना, नाक से पीले रंग का बलगम आना, विशेष रूप से सुबह के समय, शाम और रात के समय सूखी खांसी आना, सांस लेने में कठिनाई, शाम के शुरुआती समय में सर्दी लगने के साथ हल्का बुखार। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने आपको इस प्रकार के 16 मेडिसिन, होम्योपैथिक मेडिसिन सुझाया है जो आप इस मौसम में अप्लाई कर सकते हैं। अर्थात चेंजिंग सीजन में लोग इन्हीं बीमारियों से ग्रसित होते हैं, चाहे आपके बच्चे हों, आपके घर के बुजुर्ग हों या आप खुद हों। ऐसी ही बीमारियां संक्रमण के कारण होती हैं। जब मौसम बदलता है ना, तो बहुत सारे संक्रामक जो है चीज़ें, चाहे वो विषाणु हो या जीवाणु हो, हवा के माध्यम से आए, तापमान के माध्यम से आए, जल के माध्यम से आए, किसी भी माध्यम से आए, जो जीवाणु विषाणु ठंडी के मौसम में ठंडे पड़े रहते हैं, जब सामान्य मौसम आता है जिंदा हो जाते हैं। हाँ, इसी में एक मच्छर भी है, मक्खी भी है, ये भी आपके घरों में जैसे ही मौसम बदलता है पाई जाती हैं। तो ये तरह तरह के संक्रमण फैलाने वाली चीज़ों के लिए आज मैं आपके लिए ये 16 प्रकार की दवाइयाँ लेकर आया, जिनके लक्षण, कब आप इनका किस तरह से प्रयोग करेंगे, बस इतना आप जान लीजिए दोस्तों
कि इन दवाइयों का प्रयोग आपको कैसे करना है। जो भी दवाइयाँ हैं आप ये 30 CH या 200 CH की लीजिएगा। और आपको बता दें कि इन दवाओं का प्रयोग करने के पहले आपका मुंह बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। कम से कम खाना खाने के 1 घंटे पहले या खाना खाने के 1 घंटे बाद ही दवा को लेना है। ठीक है, किसी प्रकार का कोई भी तंबाकू उत्पाद आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। मुंह को साफ रखिए और प्रत्येक दवा के बीच में कम से कम 10 मिनट का अंतर चाहिए। ये सभी जो है लिक्विड दवाइयाँ हैं। आप इसे आधे कप पानी में 5 से 10 बूंद डाल करके आप दिन में 3 बार आप पी सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और बड़े आराम से बिना ज़्यादा पैसा खर्च किए छोटी छोटी बीमारियों से आप राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इसे दूसरे मित्रों को शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।